1814 में एक विचित्र औद्योगिक दुर्घटना के परिणाम स्वरूप 1,35,000 गैलन बियर निकल गई, जिससे 15 फुट ऊंची सुनामी आई जो लंदन की सड़कों पर फैल गई। शुरू में निवासियों को बियर के छलकने का दृश्य मजेदार लगा होगा, लेकिन यह जल्द ही त्रासदी बन गई। इस लहर ने 8 लोगों की जान ले ली, जिनमें से ज्यादातर महिलाएं और बच्चे थे जो अपने घरों में थे या विक्रेता थे। इसके बाद सड़कों पर बियर की तेज गंध फैल गई, और जब शोकग्रस्त परिवार अपने नुकसान पर शोक मना रहे थे, अन्य लोग मुफ्त बियर लेने के लिए इकट्ठा हुए, बाढ़ में कप, मग और यहां तक कि बर्तन भी डुबो रहे थे।